વટવામાં આજથી થોડાક દિવસ પહેલાં બિહાર સ્થાપના દિવસ સમારોહમાં હોળી મિલન સમારોહ યોજાયો હતો મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલ તથા દિલ્હીના સાંસદ મનોજ તિવારી સહિત અનેક સંતો મહંતો ઉપસ્થિત રહ્યા હતા બિહારી સમાજ સેવા ટ્રસ્ટ દ્વારા શહેરના વટવા ખાતે મહાલક્ષ્મી તળાવ પાસે સ્થિત શ્રીરામ મેદાનમાં બિહાર સ્થાપના દિવસ સમારોહ તથા હોળી મિલન સમારોહનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું

और 22 मार्च बिहार दिवस होता है 1912 में अलग राज्य बिहार का गठन हुआ था तब से 113 साल हो गया और नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री के रूप में उन्होंने बिहार दिवस का पखवाड़ा मनाने का निर्णय किया जो देश के हर राज्य में मनाया गया मैं महाराष्ट्र भी गया मैं हिमाचल प्रदेश भी गया और आज मैं ये जो हमारा बिहार मंच है उसके साथ गुजरात के यशस्वी मुख्यमंत्री जी स्वयं यहाँ उपस्थित हुए आज हम अहमदाबाद में ये बिहार दिवस का कार्यक्रम कर रहे हैं उद्देश्य सिर्फ इतना है कि अब एक भारत श्रेष्ठ भारत है एक राज्य का उत्सव दूसरा राज्य मनाता है अब गुजरात का उत्सव काशी में होता है पटना में होता है और पटना और काशी का उत्सव गुजरात में हो रहा है तमिलनाडु का उत्सव काशी में होता है काशी तमिल संगम ये नरेंद्र मोदी जी की सोच है जो एक दूसरे राज्य को जन्म करके और मजबूत होते हैं आज मैं यहाँ आया हूँ धन्यवाद करता हूँ भूपेंद्र पटेल भाई साहब का माननीय मुख्यमंत्री गुजरात वो यहाँ पे तो उद्घाटन किए हैं मैं स्वयं कार्य करते हूँ कई विधायक मंत्री यहाँ पे है मैं तो गुजरात की सरकार का भी और गुजरात प्रदेश में रहने वाले सभी लोगों के साथ साथ बिहार के लोगों को बिहार प्रदेश की रोज सकता खास करके अमित शाह जी ने कहा है कि आज गोपालगंज गो में बोला है कि बिहार को तय करना है कि उनको कौन सी सरकार चाहिए एनडीए की सरकार ने नीतीश के साथ रह के बहुत अच्छा काम किया है आने वाले दिनों में क्या तो उनको जंगल राज चाहिए हम लाए हैं तूफान से कश्ती निकाल के मेरे बिहार को रखना मेरे बिहार वालों संभाल के बिहार तो के लोग जहाँ जा गए अगर वो वहाँ जा रहने लगे वोटर बन गए और वहां बीजेपी का राज है तो हम उनको कहते हैं कि जरा आप बिहार को फोन करो कि आप कितने अच्छे सरकार में रह रहे हैं और जो ऐसे लोग होते हैं जो दूसरे जगह काम करते हैं वोटर बिहार में ही है लेकिन वोट में नहीं जा पाते उनको कहते हैं कि दो दिन के लिए चुनाव चले जाना ये हमारे बिहार दिवस का एक अभियान है और देखिए कितनी खूबसूरत बात है मैं गोपालगंज वाला मनोज तिवारी अहमदाबाद में हूँ और अहमदाबाद वाले अमित शाह जी गोपालगंज અહતા હતા ભારતીય જનતા પાર્ટીના દિલ્હીના સાંસદ મનોજ તિવારી તેમણે બિહારી સ્થાપના દિવસ તેમજ ઓડિસ મિલન સમારોહને લઈને વાત કરી છે સાથે જ મોટી સંખ્યામાં બિહારથી જે રહેતા લોકો છે જે અહીંયા ગુજરાતમાં વસી રહ્યા છે તેમણે જે મિલન કાર્યક્રમ યોજાયો હતો તે કાર્યક્રમમાં તેમણે હાજરી આપી આ કાર્યક્રમને વધાવ્યો પણ હતો દર્શક મિત્રો એની ન્યૂઝના લાઇક કરી લો સબસ્ક્રાઈબ કરી લો અને શેર કરવાનું ભૂલતા નહીં